और बात सिर्फ चिन्मय प्रभु की गिरफ्तारी तक सीमित भी नहीं है ना। अगर आप बांग्लादेश के हालात देखिए, जो कट्टरपंथी जमात है वो ऐसा लग रहा है कि इस्कॉन का जो पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन है बांग्लादेश के अंदर, उसके पीछे पड़ चुकी है। इस्कॉन को बंद करने की वहां पर डिमांड हो रही है। 3 मंदिरों पर हमले हुए हैं, एक मंदिर, इन 3 में से एक मंदिर को आग के हवाले किया गया है। तो ऐसा लग रहा है कि सोची समझी रणनीति के तहत यह सब कुछ हो रहा है। तो मामला सिर्फ चिन्मय प्रभु की गिरफ्तारी तक सीमित नहीं है। परवेज साहब देखिए, इसमें पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट कैन नॉट बी रूल्ड आउट, क्योंकि अभी तो ये इंटरिम गवर्नमेंट है। तो इंटरिम गवर्नमेंट है, या तो ये सोचते हैं कि हम ये जो वहाँ पे जो लोग इस तरह के हैं, मीन जो छोटे सोच के लोग हैं, जो कट्टरपंथी आप इसको बता रहे हैं कि इस तरह के लोग हैं वहाँ, लेकिन वो पॉलिटिकल एडवांटेजेस के लिए ये कि साहब हम कंटिन्यू कर जाएं आगे, ये तो पॉलिटिकल जो इंटरेस्ट है, वेस्टेड इंटरेस्ट, इसके वजह से ऐसा मैं समझ रहा हूँ एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस कि साहब वो सोच रहे होंगे कि इन लोग को अपने साथ ले चलें, जिस तरह से अफगानिस्तान में हुआ। लेकिन अभी इंटरिम गवर्नमेंट में इनका जो एटीट्यूड है ये सही नहीं है। एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बांग्लादेश इज नॉट करेक्ट जो डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, और इंटरनेशनली इसको गलत ठहराया जा रहा है। कहीं भी डिस्क्रिमिनेशन होता है, चाहे वो इंडिया हो या बांग्लादेश हो, किसी भी रिलीजियस माइनॉरिटीज का वही हक है जो मेजॉरिटी का हक है। कॉन्स्टिट्यूशन तो ही कर बिल्कुल। प्रेमांजन जी, लेकिन यहां पर एक सवाल खड़ा हो रहा है। अब भाई बात यही की जा रही है, दावा यही किया जा रहा है कि चिन्मय को जुलाई में हटाया गया और अगस्त से बांग्लादेश में हालात बिगड़ने शुरू हो जाते हैं, लेकिन चिन्मय की पहचान इस्कॉन से जुड़े होने की बनी रही। ये पहले क्यों नहीं बता दिया गया कि भाई वो अलग हैं? ये बाद में घोषणा क्यों की जाती है? क्योंकि जब ये ऐसा हुआ तो कई लोगों के जहन में यह सवाल भी उठा कि कहीं बांग्लादेश इस्कॉन की तरफ से डर के इस तरह के स्टेटमेंट तो नहीं जारी किए जा रहे हैं जिस तरह के बांग्लादेश में हालात इस वक्त इस्कॉन के खिलाफ, हिंदुओं के खिलाफ बन गए। नहीं, ये बहुत ही गलत फहमी की बात है कि इस्कॉन ने एक किनारा किया है और अभी इन मुद्दों के अंतर्गत किया है। जैसा उन्होंने बताया कि ये 9 महीने पहले एक प्रॉपर प्रेस रिलीज में ये ऑलरेडी क्लैरिफाई किया गया था, और उन्होंने खुद अपनी वीडियोस में कहा है कि वो इस्कॉन से अलग होके ये संगठन ज्वाइन कर रहे हैं और अपना स्वतंत्रता रूप से ये कार्य कर रहे हैं। इस्कॉन एज ए सिटीजन उनको फुल्ली सपोर्ट कर रहा है, एज ए माइनॉरिटी सबको सपोर्ट कर रहा है। इस्कॉन ने सिर्फ इतना कहा है कि वो इस्कॉन को ऑफिशियल रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, और ऐसा नहीं कि वो आज से नहीं कर रहे। 9 महीने पहले से ये प्रेस रिलीज के माध्यम से क्लैरिफाई किया गया था पिछली सरकार में। तो जैसा आपने कहा कि इस्कॉन बांग्लादेश ने अपना पल्ला झाड़ लिया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ही गलत नैरेटिव है। इस्कॉन बांग्लादेश, इस्कॉन इंडिया और पूरा ग्लोबल इस्कॉन आज के समय, आज के दिन रविवार में इस्कॉन में जितने मंदिर हैं सभी मंदिरों में कीर्तन किए जा रहे हैं, प्रार्थना किए जा रहे हैं कि बांग्लादेश में शांति का माहौल उत्पन्न हो। ठीक है डॉक्टर मुमताज आलम, क्या वजह आपको नजर आती है इस तरह से बांग्लादेश जैसे देश में कट्टरपंथ का अचानक हावी होना, जमात का बढ़ता प्रभाव, यूनुस सरकार की मजबूरी, और ऐसे में जो इस्लामिक कट्टरपंथी हैं वो सड़कों पर उतरकर मंदिरों को निशाना बना रहे हैं, इस्कॉन को निशाना बनाया जा रहा है, और इस्कॉन से जुड़े जो साधु संत हैं, क्योंकि चिन्मय प्रभु से मिलकर जो शिष्य उनके आ रहे थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो एक सवाल उठता है कि बांग्लादेश के अंदर माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है माइनॉरिटीज के खिलाफ, ये क्यों हो रहा है? देखिए समीर साहब, बिल्कुल सही आपने कहा कि जहां भी कट्टरपंथी हावी होंगे, जहां भी, वहां पे यही सिचुएशन होगी। वहां की जो माइनॉरिटी है वो परेशान की जाएगी, और बांग्लादेश में जो हो रहा है वो बहुत गलत हो रहा है। वहां तख्ता पलट हुआ है, आपको पता ही है, और तख्ता पलट किसने किया है वो भी आप जानते हैं, रोज़ खबरें चल रही हैं। और वहाँ पे बिल्कुल सही है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं, वैसे तो और भी जो पार्टीज़ के लोग हैं पोजीशन में अब जो आ गए, तो उनके साथ भी ज़्यादती हो रही, लेकिन हिंदुओं को वहाँ पे जिस तरह से टारगेट किया जा रहा है, मस्जिद को टारगेट, वो मंदिर को टारगेट किया जा रहा है, मैं समझता हूँ कि ये गलत है। और मैं एक चीज़ समीर साहब कहना चाहता हूँ आपसे, और जो हिंदुस्तान के लोग हैं वो इसको गौर से सुने जो देख रहे हैं। एक माइनॉरिटी दूसरे माइनॉरिटी का दर्द बेहतर तरीके से समझ सकता है। हम इस भारत में माइनॉरिटी हैं, और हमारे हिंदू भाई जो है वो बांग्लादेश में माइनॉरिटी हैं। हम यहाँ 16, 16.5% हैं, वो वहाँ 8% हैं, बस इतना फर्क है।
जो भी हो रहा है, मैं एक तो वहाँ की मौजूदा जो टेम्पररी सरकार है मैं उससे कहना चाहता हूँ, यूनुस सरकार से, कि एक बात वो समझ लें कि भारत से अच्छा पड़ोसी उनको नहीं मिल सकता, बिल्कुल, और भारत से अच्छा टीचर उनको नहीं मिल सकता। वो अच्छे पड़ोसी के साथ साथ एक अच्छे टीचर से शिक्षा लें, वो यहाँ से सीखें, नंबर एक बात। अब मैं दूसरी बात कहना चाहता हूँ कि भारत के लोग भी सीखें, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से सीखें और ये समझने की कोशिश करें कि कट्टरवादी जो सोच है वो किसी भी मुल्क को तबाही की तरफ ले जाती है, तबाही की तरफ ले जाती है, ये सोचने की जरूरत है। मैं आपको समीर साहब 2 मिनट मुझे दीजिएगा जी। हिंदुस्तान आज माशाल्लाह एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, बहुत ही स्ट्रांग, वरना पाकिस्तान में तो कब जनरल जो है वो राष्ट्रपति बन जाए पता नहीं है। बांग्लादेश में जो हुआ अभी हाल ही में वो आपने देखा, श्रीलंका में भी जो हुआ वो भी आपने देखा, अफगानिस्तान में जो चल रहा है वहाँ तो मतलब डेमोक्रेसी है ही नहीं, लेकिन भारत में है। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि भारत में जो डेमोक्रेसी है वो बड़ी आसानी से नहीं, इसको कोशिश की गई। सबसे पहले आपको याद होगा कि यहाँ वही ताकत जिसको आप कह रहे हैं कट्टरवादी सोच नहीं, महात्मा गांधी को गोली मारी थी।